प्यारे दोस्तों, खांसी का आसान और मज़ेदार इलाज हाजिर है। खांसी भी ख़त्म हो और मज़ा भी आए। नुस्खा लिखें दोस्तों। किशमिश 100 ग्राम पानी से साफ करके घोट कर 100 ग्राम चीनी मिलाएं और इसे पका लें। जब चटनी की तरह तैयार हो जाए तो इसे किसी साफ बर्तन में महफूज कर लें। खांसी का मरीज ये चटनी रोज़ाना रात को सोते वक्त 20 ग्राम चाट लिया करे। इस तरह खांसी भी ख़त्म, मुंह का जायका और नींद भी मज़ेदार और पुरसकून। फ़ायदा उठाएं। अस्सलाम वालेकुम।